तो दोस्तों, मैं मिश्रा ब्रदर्स आपके सेवा में उपस्थित हूँ एक जाबाज कलाकार को लेकर, जिनके द्वारा शनि वाहन गिधराज, चील की विशाल आवाज तथा शेर की गंभीरता और दहाड़ जैसे ये शनि वाहन है, उसका आवाज निकल रहा है। हाँ तो दोस्तों, मैं पुनः आपके सामने लौकुश मिश्रा ब्रदर्स के नाम पर आप शेयर करना न भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और सब्सक्राइब करें, घंटा दबाना और लाल बटन दबाना न भूलें मेरे भैया। अगला समाचार। हाँ तो मैं कुत्ता का आवाज आप लोगों को सुना रहा हूँ। कुत्ता का बच्चा और उसका आवाज उसके पिता का कुत्ते का। और फिर इसके बाद में खतरनाक चीते का आवाज सुना रहा हूं। फिर इसके बाद आ गया गाय का बच्चा। फिर उस गाय के माँ की आवाज। हाँ तो मित्रों, ये वीडियो अगर पसंद हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और घंटी दबाना ना भूलें। पुनः मिश्रा ब्रदर्स को लेकर अगली वीडियो में नई कॉमेडी के साथ।